हेलो, मैं हूँ सार्थक। और मैं हूँ समर्थ चौहान। एम्स्टर्डम यूरोप में है और ये नीदरलैंड की यह राजधानी देश है। अपने नेचुरल ब्यूटी के लिए जाना जाता अभी है। वहाँ सर्दी का मौसम है और वहाँ अक्सर सभी स्नोफॉल फोटो होता और है। वीडियो मेरे भाई आरव सिंह ने नीदरलैंड से भेजा है। आइए आपको अब दिखाता हूँ एम्स्टर्डम का स्नोफॉल। Click on subscribe to watch more videos like this.